के लेफ्ट वाले रीजन्स में बारिश क्यों नहीं होती जब राइट वालों में तो बहुत होती है? रीजन है भारत की ओल्डेस्ट माउंटेन रेंज अरावली की लोकेशन। मॉनसून के टाइम अरेबियन सी से विंड्स आती है जो राजस्थान के लेफ्ट वाले रीजन्स के ऊपर से निकल जाती है बिना टकराए, जिससे राजस्थान के इन रीजन्स में बारिश नहीं होती। लेकिन राइट वाले रीजन्स में ये विंड्स अरावली रेंजेस से टकराती है, बादल बनते हैं और इन रीजन्स में ज्यादा बारिश होती है। अरावली गुजरात से दिल्ली तक 800 किलोमीटर कवर करती है। अरावली से ही इन इम्पोर्टेंट नदियों का उद्गम होता है। कई सारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और नेशनल पार्क्स है यहाँ। पहले 80% ऑफ अरावली वेजिटेशन से भरा होता था, लेकिन अब काफी कम हो गया है इलीगल डिफॉरेस्टेशन और माइनिंग की वजह से। तो